ऐसी बारिश मैंने पहले कभी नहीं देखी। कल रात सब कुछ बदल गया। इतनी तेज बारिश हुई कि छत पर पानी भर गया। ये देखिए, इस पर पानी नहीं जा रहा था। थोड़ा हाथ से हिलाकर छोड़ दिया, चला जाएगा। बादल इतनी तेज गरज रहे थे कि सारी रात नींद ही नहीं आई।